एक बिल्ली जंगल में अकेली रहती थी। वो रोज सुबह मछली पकड़ के लाती थी और बनाती थी। एक दिन वो बैठी थी, उसने देखा एक तोता उसके घर के पास बैठा है। उसने तोता से दोस्ती कर ली। बिल्ली को खीर बहुत पसंद था। एक दिन वो खीर लाई और अकेले पूरा खीर खा गई। ये देख तोता बहुत नाराज हुआ। एक दिन तोता मकई का भुट्टा लाया और वो मकई का भुट्टा बिल्ली के साथ बांट के खाया। ये देख बिल्ली को अपने आप पे बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई और वो अपने किए पे बहुत पछताई और आगे से ऐसा ना करने की कसम खाई। दोनों साथ